सो दिस इज़ रानी कलमापति स्टेशन और यहाँ पूरा एयरपोर्ट टाइप से पूरा सेटिंग्स है। आपको स्पा दिखेगा यहाँ पे, देखिए स्टेशन के अंदर ऐसा आपको आउटलेट मिलेगा। देखिए यहाँ पे रेस्टोरेंट्स वगैरह भी है, ये मॉल सा पूरा सेटअप है। यहाँ बच्चों के खेलने के लिए गाड़ी भी है। पहले इसका नाम हबीबगंज था, हबीबगंज स्टेशन, बट इसका नाम चेंज करके रानी कलमापति रखा गया और वाकई काफ़ी सुंदर बना है। अगर आपको प्लेटफॉर्म 1 जाना है तो ये रास्ता है, इसके जस्ट पैरेलल में ये भी प्लेटफॉर्म 1 ही जा रहा है। ये भी बहुत काफ़ी बड़ा है, ऐसे प्लेटफॉर्म 1 2 3 4 5 तक का है। ये देखिए यहाँ का टिकट काउंटर है ये।